हेलो एवरीवन। तो आज हेलो एवरीवन, दिस इज अंजलि झा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है झा फैमिली, जिसपे से दो तीन तीन हफ्तों बाद कोई वीडियो आती है। तो आज ऐसे ही मूड अच्छा था। और जब मूड अच्छा नहीं होता, मतलब मूड अच्छा तो होता है पर बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल भी नहीं। जब आपका माइंड ना एक जगह ऑलरेडी शिफ्टेड होता है, तो वो 9 to 5 वाली जॉब में, तो आप कुछ क्रिएटिव नहीं सोच पाते मेरे अकॉर्डिंग। तो मैं तो कुछ क्रिएटिविटी नहीं ला पाती हूँ लाइफ में। और अगर मेरे पास कॉन्सेप्ट्स हो भी कि जिस पे मैंने सोचा होती कि अच्छा मैं ये चीज़ खत्म होने के बाद इस पे वीडियोस बनाऊंगी, वो चीज़ें दिमाग में आती ही नहीं है। तो जैसे दिसंबर में चल रहा था इस पे वीडियो उस पे वीडियो बनाएंगे। तो इस वीडियो का पर्पस बेसिकली ये था कि मुझे ऑयली हेयर स्टाइल, मतलब ऑयली बालों का कुछ इलाज करना था। तो अब वही हम करने जा रहे हैं। ब्रेडिंग करूंगी मैं। अब उस हेयर स्टाइल को क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, कुछ था वर्ड जिसके लिए क्रीमर क्रीमर करके याद आ रहा है मुझे। तो ये जो राइस वाटर वाला पानी है ना, इसी को यूज़ कर रही हूँ मैं। वैसे भी राइस वाटर को अपने बालों में तो लगा ही सकते हो। इसका आफ्टर रिजल्ट, मतलब इस बार मैं क्या करने वाली हूँ, लास्ट टाइम मैंने ट्राई किया था तो मैंने उसमें मतलब 1 से 1.5 घंटा रखा था और हो गए थे। पर मैंने ना वही कंघी कर दी, कॉम कर दी, उस वजह से मतलब ज़्यादा देर टिके नहीं। पर आज क्या होना है, आज मैं ना इसको बना के ही सो जाऊंगी। और जिस तरफ मैं अपनी मतलब पार्टीशन करती हूँ, उसी तरफ, मतलब जिस तरफ मुझे पार्टीशन चाहिए एक्चुअल में, उसी तरफ मैं करके रख दूंगी, ताकि मुझे सुबह सुबह सिर्फ इसको खोलना पड़े और कॉम ना करना पड़े। वरना कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो फिर फ्रीजी फ्रीजी बाल दिखेंगे जो कि अच्छे नहीं लगेंगे। पता है, इस बार मैं सोच कर आई हूँ ना, तो ये चीज़ होगी नहीं। जब कोई चीज़ आप सोच के करो तो वो होती ही नहीं है, और इस बार यही लग रहा है मुझे। मुझे जिस तरफ चाहिए उसी तरफ की कर रही हूँ, थोड़ी अलग तरीके से कर रही हूँ। इसी के साथ मैं थोड़ी बात भी कर लूँ। मुझे ना, जैसे मैंने काफ़ी लोगों को नोट किया कि वो अपनी चीज़ों की तारीफ़ करना बहुत अच्छे से जानते हैं। मुझे वो चीज़ अच्छी नहीं लगती कि आप अपनी ही चीज़ों की बड़ाई मारते जाओ। जैसे कि मेरे बाल इतने मोटे हुआ करते थे, इस टाइम पे तो मेरे बाल इतने मोटे होते थे, मेरी ये चीज़ बहुत अच्छी है, मेरी वो चीज़ बहुत अच्छी है। फिलहाल मुझे मेरा फेस का डबल चिन दिख रहा है। तो ये हो गई हमारी एक तरफ की। अब इसको हम, ये वाली रबर बैंड्स हैं, इससे टक कर लेंगे। एंड आई थिंक देर आर टू मैनी हेयर्स लेफ्ट, उसको भी हम इसी में ले लेंगे विथ अ ट्रिक। पता नहीं कल क्या मैं ऑफिस में बन के जाऊंगी, मुझे भी नहीं आइडिया। एंड सो मेनी पीपल हैव कंप्लेंट अबाउट मी कि मैं थोड़ी बदतमीज़ साउंड करती हूँ। तो मैं बदतमीज़ नहीं हूँ, आई एम जस्ट अ लिटिल टू फ्रैंक विद पीपल, एंड द वे आई कॉन्वर्सेट इज स्लाइटली डिफरेंट। और वो किसी को पसंद आता है, मतलब बहुत लोगों को पसंद आया है आज तक, और एक आध को नहीं आया पसंद। मुझे पता है मैं ये सारी चीज़ें जो बोल रही हूँ ना, मैं वीडियो में नहीं डालूंगी। मैं बड़े बड़े सेक्शंस ले रही हूँ क्योंकि मुझे यहाँ बैठना नहीं है। मुझे ऑयलिंग करनी है मम्मी के बालों में। तो ये वीडियो बनाने के साथ साथ थोड़ी सी बातें भी कर लेते हैं। कुछ दिनों से कुछ बातें हैं जो मैं बहुत ज़्यादा
नोटिस कर रही हूँ और मैं अपनी लाइफ में उन चीज़ों को लाने की कोशिश कर रही हूँ। जब हम अपनी नाइनटीन के होते हैं, 20s में होते हैं, 21 के होते हैं, तब तक ना ये चीज़ें दिमाग में आती नहीं है। ये इनसिक्योरिटीज़ क्या है, सेल्फ डाउट क्या है, या डिप्रेशन क्या है, स्ट्रेस क्या है, ये सारी चीज़ें इतनी आपको डिस्टर्ब नहीं करती क्योंकि आप उस टाइम पे एक मतलब वो लाइफ के उस वाले स्टेज पे नहीं होते जब आपको फ्यूचर को लेके स्ट्रेस होता है। आप अपने प्रेजेंट में जी रहे होते हो। आपको कोई समझाने नहीं आता कि इन चीज़ों का स्ट्रेस लेना नहीं चाहिए या फिर अपने आप को लेकर इनसिक्योर नहीं होना चाहिए। पर एक टाइम धीरे धीरे आने लगता है जब आपका कॉन्फिडेंस जाने लगता है लोगों की जजमेंट से। और ये चीज़ें मेरे साथ बहुत हुई हैं, मतलब कि मैं लोगों की जजमेंट से बहुत ज़्यादा अफेक्ट होने लग गई थी कि पता नहीं जो मैं सोच रही हूँ वो अच्छा है कि नहीं, जो मैं सोचती हूँ वो सही है कि नहीं, जो मैं कर रही हूँ वो सही है कि नहीं। या फिर मुझे लगता था नहीं सामने वाला ही सही कह रहा है या कर रहा है, मेरे में तो वो कोई बात ही नहीं है कि मैं कुछ अच्छा सोच सकूँ। बट धीरे धीरे अब जाके फिर से वही चीज़ कि जो आप बचपन में होते हो, इतने कॉन्फिडेंट होते हो, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कौन आपके बारे में क्या सोच रहा है, कौन आपको लड़ना आता है। जो हम कहते हैं लड़ाकूपना है या बदतमीज़ है, बट दैट इज़ नॉट अबाउट बदतमीज़ी। आप खुद के लिए लड़ना जानते हो, जो कि बड़े होते होते या तो किसी में पहले डरपोक होता है वो बाद में बड़े होते होते उसको लड़ना आ जाता है, या जो पहले डरपोक नहीं होता, जो पहले फाइटर होता है, वो डरना स्टार्ट कर देता है। तो मैं जो थी ना फाइटर थी और मैंने अब डरना स्टार्ट कर दिया है। तो इस 2023 में जब मैं एंटर हुई हूँ तो मैं यही सोच के हुई हूँ कि मुझसे बेस्ट कोई था नहीं, मुझसे अच्छा कोई है नहीं। और जो हम कहते हैं कि खुद को हमेशा मतलब ऊपर मत रखो, नहीं, खुद को ऊपर रखना चाहिए। खुद को काबिल समझो, खुद को सबसे बेस्ट समझो कि हाँ हम सबसे बेस्ट है, मेरे से आगे कोई नहीं निकल सकता। यही जो एटीट्यूड होता है ना, यही आपको आगे लेकर जाता है। खुद को बेटर या खुद को बेस्ट समझने के चक्कर में हाँ आप किसी का नुकसान या आप किसी को पर्सनली हर्ट मत करो। पर अगर आप खुद को दूसरों से बेटर समझ रहे हो या फिर लंबी रेस का घोड़ा समझ रहे हो तो उसमें कोई बुराई नहीं है। हाँ, तो मैं ये बोल रही थी कि आप सबसे बेस्ट हो या मैं सबसे अच्छी हूँ, मुझे सब कुछ आता है, मेरे को कोई पछाड़ नहीं सकता, ये वाला एटीट्यूड मुझ में होना चाहिए। पर इसलिए नहीं होना चाहिए कि मैं अपने साथ वाले को उस चीज़ में नीचा दिखाऊं। मुझे बस इतना पता होना चाहिए कि भाई मेरे को कोई फेल नहीं कर सकता, मेरे को कोई पीछे नहीं कर सकता। ये कॉन्फिडेंस या मेरे जो थॉट्स हैं, मेरे जो ओपिनियन है वो सही है, गलत नहीं है, डिबेटेबल है। अगर मैं कुछ सोचती हूँ तो वो रिलायबल ओपिनियन हो सकता है। ऐसा नहीं है कि अगर मैं कुछ सोच रही हूँ मुझे उसमें कोई इंटरप्ट कर दे या मेरी सोच को कोई गलत कह दे तो वो हमेशा के लिए गलत होता है। मेरे ओपिनियंस हो सकते हैं जैसे कि सामने वाले के ओपिनियंस होते हैं। ये है इसका आफ्टर लुक। पूरी रात मैंने इसे ऐसी ही छोटी बना के मैं सो गई थी और ये आया रिजल्ट भाई। अभी कॉम तो नहीं करूँगी मैं, कॉम करने से वही वापस से फ्रिजीनेस ऐसे दिखने लगेगी। अभी मिलती हूँ पूरा सेट करके इसको। हाय, तो ये आया है इसके आफ्टर इफेक्ट्स की। कैसा लग रहा है, तोड़ फोड़ हो रही है बर्तन की। सुबह सुबह ही 9 बजे का टाइम है और मेरे को पहले ऐसे बाल बिल्कुल अच्छे नहीं लगते थे, और जब से स्ट्रेट कराया है ना तब से अच्छे लगने स्टार्ट हो गए हैं। तो आपको ये कैसा लगा? यहाँ से मेरे बाल थोड़ी कम है, वो पोनी ऐसे करते हैं ना तो इस वजह से ये चीज़ पीछे की तरफ जाने लगती है और बाल यहाँ से कम होने लगता है। वैसे मेरा फॉरहेड बहुत बड़ा है तो मैं कहाँ से लाऊँ यहाँ पे बाल। फिलहाल ये लुक आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना। बाय बाय।